अगर आप एक बर्तन में पानी लेकर उसमें जीरा, स्वाद अनुसार नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च और मीडियम कटे हुए प्याज और हरी मिर्च को डाल दें और इन सब के थोड़ा सा उबलने पर इसमें 1 कटोरी सूजी, थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर ले ताकि इसके सारे लम्स हट जाएं। फिर इसको थोड़ा ठंडा होने पर किसी बर्तन में निकाल लें। फिर किसी बर्तन या बोर्ड पर थोड़ा सा तेल लगाकर इसको दोनों हाथों से फैला लें और इसको छोटे छोटे स्क्वायर के पीसेस में कट करके गरम गरम तेल में फ्राई करें। तो इस तरह से आप घर पर ही सूजी की क्रिस्पी क्रंची टेस्टी सी बाइट्स रेडी कर सकते हैं। ये आपके बच्चों को, बड़ों को, सबको पसंद आने वाली है। सर्व इट विद केचप एंड एंजॉय। थैंक्स फॉर वॉचिंग।